हेलो दोस्तों, कैसे हैं। उम्मीद करते हैं कि आप लोगों बहुत ही अच्छे होंगे और खुश होंगे अपने ज़िंदगी में। तो दोस्तों, आप लोगों के लिए चलिए लेके आए हैं बहुत ही सुंदर साड़ी, आजकल जो बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रही है और महिलाओं सावन में बहुत ज़्यादा इस साड़ी को यूज करती है और मतलब घर में भी और हल्दी में भी ये सब साड़ी बहुत ज़्यादा यूजफुल है। दोस्तों, आप लोगों को पसंद आएगा तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि हम कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो सबसे पहले आप तक पहुँचे। आप लोग वीडियो को आनंद लीजिएगा और प्लीज़ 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 दोस्तों आप शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, उम्मीद के साथ हम बनाए रखते हैं।